बोल। और आप देख रहे हैं कसौली का अभी लाइव। यहाँ अभी बारिश हुई है और ये बहुत अच्छा यहाँ का दृश्य। ये आपको बाबा बालकनाथ का मंदिर दिखता हुआ। और ये आप कसौली देख सकते हो ऊपर टीवी टावर। और यहाँ का मौसम देखो, अभी लगता है फिर से यहाँ पे बर्फ़बारी और बारिश होने वाली है।